Good morning, students. Today we are going to start with Indian economy. Chapter's name is Economic Reforms since 1991. इससे पहले जो हमने chapters किए उसमें first chapter में हमने ये देखा कि हमारी जो Indian economy थी, what was the situation of our economy at the time of independence? What was the state of our agricultural sector? Our industrial sector, foreign trade, what was the occupational structure like, what were the demographic conditions like, right? Then in the next chapter, we discussed about the state of agriculture, industry, and foreign trade from 1950 to 1990. Now, again, the question arises, why we did not study about the state of these sectors till, you know, present times. क्यों हमने 1990 तक ही उसको study को focus रखा? इसलिए focus रखा क्योंकि 1991 में हमारी economy में changes आए, crisis में आ गई थी हमारी economy. So we had to bring about reforms, changes in our economic system. So that's how we study our economy, study Indian economy. That's how we study. We studied at the time of independence. We studied from the time period 1950 to 1990. Then thereafter, we studied the reforms which took place in 1991. And then we study about the current challenges which are taking place in our economy. 1991 se leke ab tak, hamari economy mein jitne bhi reforms इंट्रोड्यूस हुए हैं वो हम इस चैप्टर में स्टडी करेंगे. ठीक है, सबसे पहले हम बात करते हैं इकोनॉमिक रिफॉर्म्स. व्हाट डू यू मीन बाय इकोनॉमिक रिफॉर्म्स? रिफॉर्म्स इट मींस चेंजेस. सो चेंज इन द सेट ऑफ पॉलिसीज अंडरटेकन बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इन द ईयर 1991. ठीक है, 1991 में. यार सबसे पहले इकोनॉमिक रिफॉर्म्स का मतलब क्या होता है वो समझो. रिफॉर्म्स का मतलब होता है हमेशा बेटे वो चेंजेस जो कि हम इम्प्रूवमेंट के लिए लेके आते हैं. यस, रिफॉर्म्स सुधार. सो हेयर इकोनॉमिक रिफॉर्म्स मींस द चेंजेस इंट्रोड्यूस्ड इन द पॉलिसीज अंडरटेकन बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. So, ये जो इकोनॉमिक रिफॉर्म्स हमारी गवर्नमेंट ने 1991 में इंट्रोड्यूस किए उसको हम न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी के नाम से भी जानते हैं. एनईपी, न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी, बिकॉज इट वॉज इंट्रोड्यूस्ड इन 1991. सो न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी 1991. दीज डेज दिस एक्रोनिमिक this acronym is being used for some other thing. What is that? New education policy, isn't it? We refer to new education policy as NEP. So but at that time it referred to new economic policy. Theek hai, so for students of economics NEP refers to new economic policy. So what were these measures? See, what is economic reform or new economic policy? It indicates or refers to all those policy measures undertaken since 1991 to improve the level of efficiency, productivity, and profitability in the economy. Wo sare measures jo ki government of India ne uthaye ताकि उससे हमारी इकोनॉमी की एफिशिएंसी, प्रॉफिटेबिलिटी और प्रोडक्टिविटी इनहेंस हो सके. राइट, सो दो ऑल दोज पॉलिसी मेजर्स विच एम्ड एट इंप्रूविंग द लेवल ऑफ एफिशिएंसी, प्रॉफिटेबिलिटी एंड प्रोडक्टिविटी इन द इकोनॉमी आर रेफर्ड टू एज इकोनॉमिक रिफॉर्म्स. ठीक है, सो 1991 में जब ये पॉलिसी इंट्रोड्यूस की गई
उस टाइम पे हमारे प्राइम मिनिस्टर थे पीवी नरसिम्हा राव एंड फाइनेंस मिनिस्टर जिनकी गाइडेंस में ये पॉलिसी दी गई दैट वाज डॉक्टर मनमोहन सिंह. सो दिस पॉलिसी हैज थ्री कॉमन एलिमेंट्स और वी कैन से देयर आर थ्री पिलर्स ऑफ दिस पॉलिसी नोन एज लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन. So commonly, this policy is referred to as LPG model of growth. So for the students of economics, again, LPG does not mean liquefied petroleum gas. It means liberalization, privatization, and globalization. So the policy measures undertaken in the year 1991 to improve the efficiency, productivity, and profitability of the economy. There were three pillars of this policy: liberalization, privatization, and globalization. So this model of growth is known as LPG model of growth. So in short, what was it about? Liberalization. To liberalize, to give freedom. अगर हम literal meaning देखें liberalization का, liberal मतलब आजाद कर देना, freedom दे देनी, ठीक है? तो हमने किसकी freedom propose की? इस policy में किसकी freedom propose की? कौन बंदिशों में था? कौन controls में था? हमारा trade, हमारी इंडस्ट्री, ठीक है? सो दिस पॉलिसी प्रपोज्ड रिप्लेसमेंट ऑफ कंट्रोल्ड एंड लाइसेंसिंग सिस्टम बाय लिबरलाइजेशन. जो हमारा कंट्रोल्ड सेक्टर था, लाइसेंस्ड सेक्टर था, इस पॉलिसी ने प्रपोज किया कि हम उसको रिप्लेस कर दें लिबरलाइजेशन से. जैसे हमारी न्यू एजुकेशन पॉलिसी है, हमारी ओल्ड पॉलिसी क्या कहती है? हमने आपको बांध के रखा है ये कॉमर्स के स्टूडेंट्स हैं, ये यही सब्जेक्ट्स लेंगे, ये साइंस के स्टूडेंट्स हैं, ये यही सब्जेक्ट्स लेंगे. तो अगर कोई स्टूडेंट है जो कि इंटरेस्टेड है साइंस के साथ इकोनॉमिक्स पढ़ने को, हम उसको कंट्रोल करके रखे, नहीं तू नहीं पढ़ सकता. अभी न्यू एजुकेशन पॉलिसी ने क्या किया? लिबरलाइज कर दिया, है ना? तो जो सेक्टर कंट्रोल्स में था, लाइसेंसेस के अंडर था, उसको क्या कर दिया गया? लिबरलाइज कर दिया. दिस वॉज द फर्स्ट प्रपोजल और फीचर ऑफ न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी विच इज रिप्लेसमेंट ऑफ कंट्रोल्ड एंड लाइसेंसिंग सेक्टर बाय लिबरलाइजेशन. देन अनदर वॉज द प्रमोशन ऑफ प्राइवेटाइजेशन बाय कॉन्ट्रैक्टिंग पब्लिक सेक्टर. All of us are aware, हमने इंडस्ट्रियल पॉलिसी 1956 पढ़ी है सबने. उसका मेन फीचर क्या था? इंडियन इकोनॉमी वॉज अ मिक्सड इकोनॉमी, बोथ दी सेक्टर्स को एग्जिस्टेड, प्राइवेट एज वेल एज पब्लिक. विच सेक्टर वॉज प्लेइंग अ प्राइमरी रोल इन द इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट ऑफ द कंट्री? एनी वन? 1956 की पॉलिसी क्या कहती थी? दोनों सेक्टर्स में से कौन सा सेक्टर इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, पब्लिक के प्राइवेट इंडस्ट्रियलाइजेशन में? नॉट प्राइवेट सेक्टर, पब्लिक सेक्टर वॉज टू प्ले डोमिनेंट रोल इन द इंडस्ट्रियलाइजेशन ऑफ द इकोनॉमी एंड प्राइवेट सेक्टर वुड प्ले ओनली सेकेंडरी रोल. बट वॉट हैपन्ड ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम? 56 में पॉलिसी आई, 1990 तक क्या हो गया? पब्लिक सेक्टर ने इनिशियली तो रिटर्न दी, लेकिन ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम ये इनएफिशिएंट होते गए, करप्शन इनमें आ गई, जिस कारण से दे स्टार्टेड मेकिंग लॉसेस. सो 1990 में हमने क्या किया? हमने कहा अब पब्लिक सेक्टर सेकेंडरी रोल प्ले करेगा, प्राइवेट सेक्टर प्राइमरी रोल प्ले करेगा. उनके रोल्स हमने रिवर्स कर दिए,
यानी हमने प्राइवेटाइजेशन को प्रमोट किया और पब्लिक को कॉन्ट्रैक्ट कर दिया. गेटिंग माई पॉइंट? सो प्रमोशन ऑफ प्राइवेटाइजेशन वॉज प्रपोज्ड अंडर न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी. हाउ? बाय कंट्रोलिंग पब्लिक सेक्टर. मैंने इसको मॉनिटर बना दिया, मैंने इसको सारे काम दे दिए और मैंने कहा आप इसको सिर्फ असिस्ट करोगे. तो मैंने पूरे 4 महीने देखा कि ये कोई काम ही नहीं कर रहा, जिसके करके वो भी इनएफिशिएंट होती जा रही है ना. तो फिर मैं क्या करूंगी, मेरे पास क्या ऑप्शन है? मैं दोनों को रिप्लेस कर दूंगी, मैं ज्यादा काम इसको दे दूंगी और इसको असिस्टेंट बना दूंगी इसका, ऐसे ही होगा ना. सो दैट वॉज दी ओनली यू नो रैशनल थिंग टू डू एट दैट टाइम. वॉट एल्स गवर्नमेंट डिड? बेटे हमारी इकोनॉमी में हमने एक प्रोटेक्शनिस्ट पॉलिसी अडॉप्ट की हुई थी. प्रोटेक्शन का मतलब क्या होता है? किसी को प्रोटेक्ट करना है ना, उसको शील्ड करके रखना. मतलब हमने किसको प्रोटेक्ट किया हुआ था? हमारी इंडस्ट्री को. कैसे किया हुआ था? हम फॉरेन गुड्स आने ही नहीं देते थे इंडिया में. हम कहते थे अगर फॉरेन गुड्स इंडिया में आ गए तो हमारी जो डोमेस्टिक इंडस्ट्री है वो डिस्ट्रॉय हो जाएगी. ऐसा ही सोच रखा था, क्योंकि हम वी वर एक्सपीरियंस्ड, हम ब्रिटिशर्स से हमें बहुत बिटर एक्सपीरियंस हुआ था. हम उस एक्सपीरियंस को रिपीट नहीं करना चाहते थे. वो कहते हैं ना दूध का जला छाछ भी फूक फूक के पीता है. हर्ड ऑफ दिस? मतलब यू बिकम ओवर कॉशियस वंस यू आर किसी के आपके साथ धोखा हुआ है तो उसके बाद आप ओवर कॉशियस हो जाते हो, आप ट्रस्ट अपना आपका छूट जाता है. ठीक है, तो इसीलिए हमने अपनी इंडस्ट्री को प्रोटेक्ट करके रखा था. हम फॉरेन गुड्स नहीं आने देते थे. हमने अपनी इकोनॉमी को एक क्लोज इकोनॉमी की तरह रखा हुआ था, जिसमें ना तो फॉरेन गुड्स आ सकते थे ना फॉरेन कंपनीज एंटर कर सकती थी. ठीक है, लेकिन 1991 में हमने क्या किया? वी अडॉप्टेड द पॉलिसी ऑफ इन प्लेस ऑफ प्रोटेक्शनिज्म. प्रोटेक्शनिज्म छोड़ दिया. ठीक है, और कौन सी पॉलिसी अडॉप्ट की? हमने फ्री इंटीग्रेशन कर दी अपनी इकोनॉमी की अदर इकोनॉमीज के साथ. हमने कहा फॉरेन गुड्स आ सकते हैं, जा सकते हैं, फॉरेन कंपनीज एंटर कर सकती हैं और इंडियन कंपनीज फॉरेन कंपनीज में जा सकती हैं. इज इट क्लियर? सो व्हाई वाज ऑल दिस डन? एनीवन? सो व्हाई वाज ऑल दिस डन? व्हाई वाज द इकोनॉमी लिबरलाइज्ड? व्हाई privatization was promoted in place of public sector? Why instead of protecting our economy we focused on the policy of globalization? That is, what were the objectives which we seeked to achieve by making such reforms in our economy? First objective, to make the economy competitive. There was lack of competition in our economy. Why there was lack of competition? Public sector consisted of monopolies. Public sector consisted of monopolies. Railway is a monopoly. Before 1991, BSNL was a monopoly. Only service provider in telecom sector. Electricity mein पंजाब स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड मोनोपोलिस्ट है. सो जहां पर मोनोपोली होती है बेटे, वहां कंपटीशन नहीं है. मोनोपोली मींस लैक ऑफ कंपटीशन. सो वेयर देयर इज लैक ऑफ कंपटीशन, इनएफिशिएंसी वुड बी देयर और नॉट? अगर आपकी क्लास में एक ही स्टूडेंट है जिसके 90 अबव आते हैं, बाकी सब 60-70 वाले हैं, वो आराम से बैठ जाएगा, मैंने ही टॉप करना है ना, और उसकी परसेंटेज हमेशा 90-91 ऐसे ही रहेगी. ऑन दी अदर हैंड, अगर 4-5 बच्चों में स्ट्रॉन्ग कंपटीशन है तो एक कॉम्पिटिटिव स्पिरिट आएगी आप में. अरे कहीं ये मेरी पोजीशन ना, मेरे को अपनी पोजीशन मेंटेन करनी है, मेरे पीछे 4 बच्चे हैं और ये एक एक मार्क से मेरे से आगे पीछे हैं, तो ये वो मार्क मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, मुझे हमेशा इनसे आगे रहना है. तो उसके लिए आप ज्यादा पढ़ोगे,
ज्यादा पढ़ोगे तो आपके मार्क्स बेटर आएंगे, हर बार ही इंप्रूव करोगे आप. सो वी वॉन्टेड टू मेक अवर इकोनॉमी कॉम्पिटिटिव बिकॉज एट दैट टाइम देर वॉज लैक ऑफ कॉम्पिटिशन. देन टू एक्सलरेट द ग्रोथ रेट ऑफ द इकोनॉमी. बेटे इकोनॉमी डूब गई थी, इकोनॉमी की सिचुएशन कैसी थी अभी मैं आगे डिस्कस करूंगी. सो वी वर ऑन द वर्ज ऑफ कोलैप्स. ठीक है, तो इसीलिए इकोनॉमी को ग्रोथ रेट को एक्सेलरेट करना जरूरी था. अगर आपको याद हो एट द टाइम ऑफ इंडिपेंडेंस दो वर्ड्स हमने किए थे, इंडियन इकोनॉमी वॉज बैकवर्ड एंड स्टेग्नेंट. सो तब हमने जो पॉलिसीज इंट्रोड्यूस की थी उसका भी पर्पस क्या था, ग्रोथ रेट को एक्सेलरेट करना. लेकिन बेटे पॉलिसी में चेंजेस लाने जरूरी होते हैं, उनको रिवाइज करना जरूरी होता है. एक पॉलिसी एक टाइम में बहुत सक्सेसफुल होती है, आने वाले टाइम में अगर हम उसमें चेंज नहीं लाते तो वो सक्सेसफुल नहीं हो. फॉर एग्जाम्पल इंडियन एजुकेशन सिस्टम मच अप्रिशिएटेड ऑल ओवर द वर्ल्ड, बट देन नाउ वी रियलाइज के जॉब सिनेरियो को देखते हुए, जॉब मार्केट को देखते हुए हमारा एजुकेशन सिस्टम वो जॉब्स नहीं क्रिएट कर रहा, तो वी नीड टू ब्रिंग चेंजेस. ठीक है, सो इसीलिए ग्रोथ रेट को एक्सलरेट करना चाहते थे हम इकोनॉमी की. देन टू मेक द प्रोडक्शन यूनिट्स मोर एफिशिएंट एंड हाईली प्रोडक्टिव. हमारे जो प्रोडक्शन यूनिट्स थे वो ना तो ज्यादा एफिशिएंट थे और ना ही ज्यादा प्रोडक्टिव थे. ठीक है, बट वी वॉन्टेड टू मेक देम मोर एफिशिएंट मोर प्रोडक्टिव. ऐसा क्यों था, क्योंकि जो प्राइवेट सेक्टर के प्रोडक्शन यूनिट्स थे देवर अंडर कंट्रोल्स, गवर्नमेंट के कंट्रोल में थे. कभी लाइसेंस का चक्कर डाल दिया, कभी लोकेशन का चक्कर डाल दिया, है ना, तो इसी करके वो ज्यादा एफिशिएंट नहीं हो पा रहे. वी ऑल्सो वॉन्टेड टू रैशनलाइज द रोल ऑफ पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स एंड इम्प्रूव देयर परफॉर्मेंस. बेटे पब्लिक सेक्टर को इस तरह से ऊपर बिठाया गया था कि भाई हमने तो इसमें बहुत इन्वेस्टमेंट की हुई है, यही सब कुछ करेंगी, यही इकोनॉमी का भार उठाएंगी, यही इकोनॉमी को आगे लेके जाएंगी. क्या ऐसा हो पाया, रादर उनके ऊपर हमें ज्यादा पैसा करना पड़ा, खर्चना पड़ा. एक बात है मैंने करोड़ रुपए लगाए, मुझे लाख रुपए रिटर्न आ रही है, आई एम हैप्पी. दूसरी बात है मैंने करोड़ रुपए लगाए, मुझे 1,00,000 रुपए महीने का देना पड़ रहा है उसको चलाने के लिए, और सही है ये नहीं है ना. तो इसीलिए इनके रोल को रैशनलाइज करना जरूरी था, यानी लॉस मेकिंग एंटरप्राइजेस को प्रॉफिट मेकिंग एंटरप्राइजेस में कन्वर्ट करना जरूरी था. राइट, देन टू इंप्रूव द फिस्कल डिसिप्लिन. यू आर अवेयर ऑफ दिस टर्म नाउ. फिस्कल डिसिप्लिन मीन्स टू कट डाउन फिस्कल, फिल इन द ब्लैंक. यस, फिस्कल डेफिसिट. फिस्कल डेफिसिट ज्यादा होना मीन्स बोरोइंग ज्यादा होना. क्या ये इकोनॉमी की हेल्थ के लिए अच्छा है, क्या ये डिसिप्लिन है, फिस्कल डिसिप्लिन नहीं है ना ये. तो उस टाइम पे हमारा फिस्कल डेफिसिट बहुत ज्यादा हाई हो गया था, यानी कि गवर्नमेंट को बहुत ज्यादा बोरोइंग लेनी पड़ी थी वर्ल्ड बैंक से अपनी इकोनॉमी को चलाने के लिए, अपने खर्चे पूरे करने के लिए. तो इसीलिए इस पॉलिसी को इंट्रोड्यूस किया गया ताकि हम अपना फिस्कल डेफिसिट कट डाउन कर सके, यानी कि हम अपनी इकोनॉमी में फिस्कल डिसिप्लिन की सिचुएशन ला सकें, उसका फिस्कल डिसिप्लिन इंप्रूव कर सके. ठीक है, सो दीज वर द ऑब्जेक्टिव्स विच न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी सीक्ड टू अचीव. ओके, एनीवन हैविंग एनी डाउट टिल दिस पॉइंट. नाउ What was the need to adopt new economic policy or economic reforms in our country? Like I told you, 1991 में हमारी economy में financial crisis आ गए. कौन कौन से crisis आए?
गवर्नमेंट ने जब अपना बजट बनाया तो उसमें गवर्नमेंट की रिसीट्स बहुत कम थी और एक्सपेंडिचर बहुत ज्यादा था. दैट इज देयर वाज दी सिचुएशन ऑफ हाई फिस्कल डेफिसिट. अगर हम डेटा पे जाएं तो 1981-82 में जो हमारा फिस्कल डेफिसिट था दैट वाज 5.4% ऑफ जीडीपी विच रोज टू नियरली 8.4% ऑफ जीडीपी इन द ईयर 1991. और मैंने क्या बोला, आइडियल फिस्कल डेफिसिट कितना होता है? 3-4%. ठीक है, यहां पर एक्सीड तो कर रहा है लेकिन फिर भी विद इन लिमिट्स है. यहां पे ये बहुत ज्यादा बढ़ गया, 8.4% ऑफ जीडीपी. ठीक है, सो एक्चुअली द कंट्री वॉज कॉट इन द सिचुएशन ऑफ डेट ट्रैप. High amount of borrowings always lead to the situation of debt trap. क्योंकि जब borrowings बढ़ती हैं, interest payments बढ़ता है, interest payments खर्चे में आती है, revenue expenditure, more revenue expenditure leads to more deficit. So it necessitates more borrowings. More borrowings leads to more interest payment. More interest payments means more deficit, more borrowing. So we are caught in the situation of debt trap. ठीक है, so हमारी actually जो interest payments थी इस time पे data क्या show करता है, 39% of the revenue collections. यानी अगर government ने 100 करोड़ रुपया कलेक्ट किया टैक्स और नॉन टैक्स से, उसमें से 39 करोड़ चला गया टुवर्ड्स द पेमेंट ऑफ इंटरेस्ट. सी इजंट इट अलार्मिंग, आपके घर में 100 रुपए आ रहे हैं इनकम और उसमें से 39 रुपए आप इंटरेस्ट को पे ऑफ करने के लिए दे रहे हो, बचा के आपके पास बाकी खर्चों के लिए सिर्फ 61 रुपीज. Isn't it? So it's alarming. So this situation necessitated change. अभी आपको कुछ करना पड़ेगा. अगर आप कुछ नहीं करोगे तो आप debt trap में फंसते जाओगे या नहीं? So high fiscal deficit led to the need for economic reforms. Next, balance of payment. This we will discuss tomorrow.